Ali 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومؤين اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من عوانه وأنصاره والمستشهدين بين يدي الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين وَالْأَئِمَّةِ عَلَيْهِمُ السَّلَامِ. سب سے پہلے ہم ناظرین کی خدمت میں عید غدیر کی مناسبت سے تبریک اور تہنیت عرض کرتے ہیں. تمام شیعان جہان، مراجع عظام، شورا اور تمام مومنین کی خدمت میں بالاخص امام وقت کی خدمت میں اس عید بزرگ، جو سب سے بڑی عید ہے، اس مناسبت سے تبریک اور تہنیت عرض کرتے ہیں اور دعا گو ہوں کہ پروردگار عالم اس عید کے صدقے میں جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ہیں اور جن کے اندر انسانیت پائی جاتی ہے، ان کے دلوں میں حقیقی معنوں میں غدیر کو بسا دے اور ہمیں ہمیشہ غدیری رہنے کی توفیق عطا فرمائیں. تو ناظرین کی خدمت میں انشاءاللہ اس مختصر سی گفتگو میں جو ہم بحث کرنے والے ہیں وہ یہ ہے کہ عید غدیر کے جو اعمال اور آداب ہیں ان کی طرف توجہ دلانا ہماری ذمہ داری ہے. تو ہم نے عنوان ہی رکھا ہے بہت ہی شارٹ طریقے سے، اعمال اور آداب عید غدیر. دیکھیے، اگر ہم دیکھیں گے روایات کے ذیل میں، تاریخ کے ذیل میں، اور جو پروردگار عالم نے مسلمین کے لیے عید قرار دیا ہے وہ تین دن ہیں کہ جسے جو مشہور ہے وہ عید فطر اور عید قربان اور روز جمعہ. پھر امام سے پوچھا گیا کہ مولا بتائیں اس سے افضل کوئی اور عید ہے؟ تو مولا امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ہاں اس سے بڑھ کر ایک دن ہے کہ جسے ہم روز غدیر سے یاد کرتے ہیں. وہ ان تینوں عید کے جو پروردگار عالم جس طریقے سے عید کی قنوت میں ہم لوگ دعا پڑھتے ہیں کہ مسلمین کے لیے عید قرار دیا ہے، عید فطر اور عید قربان، لیکن عید غدیر جو ہے، روز غدیر جو عید غدیر جسے نام دیا گیا عید اللہ الاکبر سے یاد کیا جاتا ہے، یعنی سب سے بڑی عید ہے. کیوں نہ ہو؟ اس لیے کہ اس دین پروردگار عالم نے اعلان ولایت کیا ہے اور اس دن دین کو کامل کیا ہے. تو اب آئیے ناظرین کی خدمت میں میں عرض کر دوں، بعض افکار یہ ہوتے ہیں، بعض ہمارے ذہنوں میں یہ چیز آتی ہیں کہ ہم لوگ کیوں مستحبات کی طرف زیادہ متوجہ کرواتے ہیں. علماء اور لوگوں کے درمیان اکثر چیزیں جو ہوتی ہیں مستحبات کی طرف زیادہ لوگ بڑھتے جاتے ہیں. میں ان لوگوں کی خدمت میں جو یہ فکر رکھتے ہیں میں بتا دیتا ہوں. ایک جملہ عرض کر کے میں اصل مقصد کی طرف آتا ہوں، وہ یہ ہے، دیکھیں واجبات تو بالآخرے ہمیں انجام دینا ہی ہے، ہماری گردن پر فرض ہے. اگر نماز صبح قضا ہو جائے یا نماز ظہرین قضا ہو جائے یا نماز مغربین قضا ہو جائے تو ہمیں بجا لانا پڑے گا. اگر ہم اس کو بجا نہ لائیں تو یہ ہمارے ورثہ جو ہوں گے ان پر واجب ہو جائے گا. جو بڑا بیٹا ہوتا اس کی گردن پر واجب ہے، دین ہے، قرض ہے کہ اس کو ادا کیا جائے.
چونکہ واجب ہے، پروردگار عالم نے اس کو واجب قرار دیا ہے، ہمیں اس کو انجام دینا پڑے گا۔ لیکن ایک اور چیز کہ جو اصل چیز کی طرف میں لے جانا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ دیکھیے، واجبات انجام دینا ہے، محرمات سے پرہیز کرنی ہے، اصل چیز یہی ہے۔ لیکن اگر ان واجبات کو ہم کمال اور عروج تک پہنچانا چاہتے ہیں تو ہمیں مستحبات کی طرف جانا پڑے گا۔ یعنی مستحبات وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو انسان کو واجبات کے ساتھ کمال کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو بس ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم تھوڑا سا مستحبات کی طرف متوجہ بھی ہوں اور جتنا ہو سکے اعمال بجا لائیں۔ اور میں نے جتنے بھی تاریخ اور روایات کی طرف جو میرے مطالعہ اور پڑھائی کے حوالے سے میں بتا رہا ہوں، جتنا بھی میں نے دیکھا، جتنے بھی عید ہیں، عید فطر ہے، عید قربان ہے، روز جمعہ اور جتنے بھی دوسرے اعیاد ہیں، آپ ان کی طرف متوجہ ہوں گے، اس دن یا شب یا اس دن کے جو اعمال اسلام میں بتائے ہیں، بہت کم، 7, 8, 10, 12 اعمال ایسے ہیں کہ جو اس دن اور شب عید بتایا گیا ہے۔ لیکن یہ عید اللہ الاکبر کہ جو عید غدیر ہے، اس حوالے سے میں جہاں تک میں نے نکالا ہے تقریباً 25 اعمال اور اس سے بھی بڑھ کر ہو سکتے ہیں، لیکن جو ہم نے اور کوشش کریں گے پوائنٹس پوائنٹس کر کے جو ایک ایک کر کے بہت جلدی آپ کی خدمت میں بیان کر دوں فہرستوار، تاکہ روز غدیر انشاءاللہ اس روز انسان جو ہے اعمال بجا لائیں۔ میں شب غدیر کی طرف نہیں، فقط روز غدیر کے جو اعمال نکالا ہے وہ تقریباً 25 ایسے اعمال ہیں کہ جو انسان بجا لائے، اور خصوصاً جو شیعان حیدر کرار ہیں کہ جو غدیری ہیں، ان پر میں سمجھتا ہوں اپنی ذمہ داری سمجھیے، اور یہ بہترین موقع ہے کہ جو ہم گھروں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اس سال وبا ہے تو دعا کیجئے اس وبا کی ختم کے لیے کہ مالک پروردگار اس غدیری اور اس غدیر کے صدقے میں اس وبا کو اس دنیا سے اٹھا لے، اور انسانیت چونکہ پریشان ہے، جس پریشانی کو پروردگار اس غدیر کے صدقے میں دور کر دے۔ اب اعمال بجا لائیں اور انسان اپنے عروج اور کمال کی طرف اپنے خود کو لے جائے۔ اگر کمال تک پہنچنا چاہتے ہیں تو یہ اعمال فقط غدیر کے دن ہیں جو بجا لائیں۔ سب سے پہلا عمل دیکھیے، ترتیب وار تو نہیں ہے لیکن جیسے بھی ہو اس دن بجا لانا ہے۔ میں ایک ایک کر کے بتاتا ہوں تو انشاءاللہ ہم لوگ سب مل کر اس دن ان اعمال کی طرف جو ہے متوجہ ہوں اور اعمال بجا لائیں۔ اور یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ چونکہ حالات بہت ہی خراب ہیں، چونکہ لوگ جمع نہیں ہوتے ہیں، تو بہترین موقع ہے ہم لوگ اپنی ہی گھروں میں 4-5 اپنے بھائی کو جمع کر کے، یا اپنے بہنوں کو، یا اپنے ہی گھر کے جو افراد ہیں 4-5-10 لوگ ہیں، جمع ہو کر ان اعمال کو بجا لائیں۔ دیکھیے، میں جہاں تک ہو سکے روایات کی طرف بھی اشارہ کروں گا کہ ایک ایک عمل کی طرف جہاں تک ہمیں وقت ساتھ دے میں بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے حدیث میں ہے کہ اس دن انسان تحکیم بیعت اور ولایت، یعنی کیا ہے، جس طریقے سے رسول اسلام نے غدیر میں اپنا ولی مولا کائنات کو بنانے کے بعد سارے لوگوں سے بیعت لی ہے، بیعت کروائی ہے، اسی طرح ہم لوگ اس دن تجدید بیعت کریں۔ کس سے؟ مولا کائنات سے اور وقت کے امام سے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ جو پہلا عمل انجام جو ہمیں دینا ہے، صبح جب اٹھیں گے اسی دن یہ تجدید بیعت کی نیت کریں کہ ہم اپنے وقت کے امام سے بیعت کریں گے۔ دوسرا عمل جو ہے اس دن وہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کو تبریک اور تہنیت کہنا ہے۔ کس طریقے سے؟ مولا امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ روز غدیر ایک دوسرے کو تبریک کہیں۔ کیسے؟ کہتے ہیں کہ الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولاية امیر المؤمنین والائمۃ علیہم السلام۔ ان جملات کے ذریعے سے انسان ایک دوسرے کو جو ہے تبریک کہے۔
तीसरा अमल, इस दिन खुशी का इजहार करें। यहाँ तक के रिवायात में है कि इंसान को जितना भी गम आ जाए अपने घरों में, अपने रिश्तेदारों में, अगर किसी की मौत भी हो जाए तो इंसान इस दिन को अहले बैत पर कुर्बान कर दें, उस ज़ात अली पर कुर्बान कर दें तो खुशी का इजहार करें। जितना भी गम हो अपने नफ्स को कुचलें और इस दिन खुशी का इजहार करें। मौला इमाम सादिक इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं कि रोज़े गदीर खुश और सुरूर रहने का दिन है, तो हम भी इस दिन खुश और कुर्रम और जो है सब एक दूसरे को खुश करें और खुश रहें। चौथा अमल मुसाफहा। मुसाफहा देखिए, जितने भी आमाल हैं जो बताए जा रहे हैं इस दिन इस्लाम में, ये सारे आमाल वक्ती तौर पर जो हैं, मसलन जुमे के दिन, शबे जुमा या फलां दिन, बहुत सारे आमाल हैं, आप मुसाफिया हर दिन करें मुस्तहब है, लेकिन इस दिन बहुत ही ताकीद परवरदगार आलम ने, अइम्मा अलैहिमुस्सलाम ने इस दिन सारे आमाल को एक जा कर दिया है ताकि इंसान असल गदीरी बन जाए इन आमाल को बजा लाकर। मुसाफिहा करना किस तरीके से, देखिए ताकीद की गई है इस दिन बहुत सारी। मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि गदीर के दिन जब आपस में मुलाकात करो तो आप मुसाफिहा, मुसाफिहा हाथ देकर एक दूसरे का जो है आप मुसाफिहा करें, यह मुस्तहब अमल है और इस दिन बहुत ताकीद की गई है। और जो पांचवा अमल है इस दिन इंसान जो बजा लाए वो नया लिबास पहनना है। मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं कि रोज़े गदीर खुद को बनाने के लिए और जीनत के लिए नया लिबास पहने। क्यों? जिस तरीके से इंसान जब गुनाह में मलबूस हो जाता है तो जिस तरीके से तोबा इस्तिग़फ़ार करें, मसलन हज करें, दूसरे आमाल बजा लाएं तो इंसान के गुनाह माफ हो जाते हैं, इसी तरीके से अगर इंसान रोज़े गदीर नया लिबास पहने, जिस तरीके से पुराना कपड़ा निकाल कर जब नया लिबास तन करता है तो वहां पर वैसे इंसान के गुनाह भी माफ कर दिए जाते हैं। और छठा अमल इत्र लगाना है, खुशबू लगाना बहुत ताकीद की गई है। मौला इमाम सादिक इरशाद फरमाते हैं कि रोज़े गदीर इंसान की हैसियत के मुताबिक इत्र लगाएं, खुशबू लगाएं। हैसियत का मतलब यह है कि जितनी मकदार में हमारी तवान है, हमारी कैपेसिटी है, उस अंदाज में खुशबू लगाएं और दूसरों को भी तकसीम करें कि इंसान खुशबू लगाएं। मसलन जिस तरह से नमाज से पहले जो लोग बाज हैं, अक्सर जगह अरब वगैरह जो ईरान में मशहूर है कि लोग जो है हाथ में या कपड़ों में इत्र लगाते हैं, खुशबू एक दूसरे को लगाते हैं, इस दिन बहुत ताकीद की गई है। और सातवां अमल जो है इस दिन वो पैमाने उकूबत, सेगे उकूबत को इजरा करना। रसूल इस्लाम की सुन्नत पर अमल करते हुए आपस में मोमिन भाई सेगे उकूबत को इजरा करें, सेगे बरादरी को इस दिन इजरा करें ताकि जो नफरतें, कदूरतें, दुश्मनियां अगर जाहिरी हैं, ये चीजें भी इस दिन इसके जरिए से और मौला कायनात के सदके में वो चीजें खत्म हो जाएं। और जो है आठवां अमल इन्फाक और एहसान है। देखिए इन्फाक की बहुत ताकीद की गई है इस्लाम में, लेकिन इस दिन कहते हैं कि लेकिन इस दिन बहुत ज्यादा सवाब है। खुद मौला इमाम हसन की जिंदगी में देखेंगे, इस दिन मौला इमाम हसन बहुत सारी चीजें इन्फाक किया करते थे। और नवा अमल जो है इस दिन सिले रहमी है। सिले रहमी भी इस्लाम में बहुत ताकीद की गई, अपने रिश्तेदारों से इंसान सिले रहम करें। देखिए पैसा नहीं है, लोगों के जहन में होता है कि पैसा दें फलाना, जरूरी नहीं है कि हम पैसा देकर या फलां चीज देकर हम क्या मदद करें, सिले रहमी करें, बल्कि अपने रिश्तेदारों को सलाम और मुस्कुराहट के जरिए से हम सिले रहमी कर सकते हैं। बहुत ताकीद की गई है और इस दिन के मखसूस कि जो ज्यादा इन्हें अयाम में अगर इन चीजों को अंजाम दिया जाए तो काफी है कि इंसान इस दिन सिले रहमी करें, एक दूसरे को कोशिश करें जहां तक हो सके अपने रिश्तेदारों में जो सिले रहमी होती हैं, जहां तक हो सके जिस तरीके से भी हो सके सिले रहमी करें। और दसवां अमल मोमिनीन का दीदार। देखिए सिले रहमी
सिले रहमी में यह होता है कि अपने रिश्तेदारों से इंसान मिलता है, मुलाकात भी करता है और सिले रहमी सलाम भी कहेगा, कुछ चीजें भी ले जाएगा। लेकिन जो दसवां अमल है वो मोमिनीन का दीदार करना है, यानी एक दूसरे के घर जाएं, दीदार जिस तरीके से फारसी में कहते हैं दीद ओ बाज दीद, यानी कि आपस में इंसान जाएं, दोस्तों के घर जाएं, पड़ोसियों के घर जाएं, फकत जाकर इंसान 5 मिनट 2 मिनट, तकलीफ देना मुराद नहीं है, ये मकसूद नहीं है, लेकिन इस दिन इंसान गदीर के दिन खुसूसन सैयदों के घर में जाकर जो है इंसान बाजदीद करें, दीद करे, देखें, मुलाकात करें, बहुत ज्यादा इसका सवाब रिवायत में बयान किया गया है। और 11वां अमल जो इस दिन है, मोमिनीन की हाजात को पूरा करना। देखिए हमेशा ताकीद की गई है, लेकिन इस दिन अगर एक इंसान जर्रा बराबर भी किसी की हाजत को पूरा करेगा तो परवरदिगार आलम कहीं बराबर जो है इंसान को सवाब देगा। कोशिश कीजिए जहां तक हो सके कि हम इस दिन जो है जहां तक भी हो सके आमाल बजा लाएं एक एक करके, और मोमिनीन के हाजात को कि जो मुश्किलात में इंसान खुसूसन इस दौर में कि जो वबा फैली हुई है कर रहे हैं, जो हम देख रहे हैं सब कर रहे हैं, लेकिन इस दिन खुसूसन कोशिश कीजिए हम लोग मोमिनीन की हाजात को पूरा करें, उनकी जरूरियात को पूरा करें। और जो 12वां अमल है वो ये है कि इंसान गुस्ल करें, सुबह उठें जवाल से पहले इंसान गुस्ल करें। और 13वां अमल, इंसान इस दिन जश्न और महफिल बजा लाना, बर्पा करना, ये हमारी जिम्मेदारी है, फकत महफिल नहीं है, ये एक एक अमल जैसे जैसे हम बता रहे हैं। कोशिश कीजिए, ये सारे रिवायात के ज़ैल में है कि मैं इसीलिए शॉर्ट कर रहा हूँ, सारे रिवायात नहीं पढ़ रहा हूँ कि बहुत सारी तवील बहस हो जाएगी, एक एक पर हम बहस कर सकते हैं। तो हम जश्न व महफिल को अपने लोगों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने घरों में, लेडीज में, जिस तरीके से भी हो बर्पा करें, यह भी एक जिम्मेदारी इस दिन है। और 14वां अमल जो है वो दुआ करें, दुआ इस दिन मुस्तजाब होगी, कबूल होगी। आप कोशिश कीजिए और समझिए इस दिन किस तरीके से हम मौलाए कायनात का वास्ता देकर मौला कहें कि हम गदीरी हैं, अगर हमारी दुआ कबूल इमाम ना करें, अगर हमारी दुआ को खुदा की तरफ इमाम ना पहुंचाएं, तो फिर किसकी दुआ कबूल होगी। और 15वां अमल, रोजा रखें, इस दिन रोजे का सवाब इतना है जो रिवायात में है कि रोजा रखना रोजे गदीर सारी उम्र रोजा रखने के बराबर है। अगर कोई इंसान की, किसी इंसान की 80 साल 70 साल जिंदगी है, 90 साल है, तो एक दिन का जो सवाब मिलेगा सारी उम्र जो इंसान गुजार रहा है उसके बराबर है। और 16वां अमल, इबादत में मशगूल रहें, जिस तरीके से भी हो कुरान पढ़ें, नमाजें पढ़ते जाएं, जैसे भी दुआएं करते जाएं, इस दिन इबादत में इंसान गुजारे। और जो है 17वां अमल जो होगा, 17वां अमल जो होगा वो ये है, इफ्तारी देना, खुसूसन रोज़े गदीर बहुत ताकीद की गई है, जो अफराद रोज़ा रखते हैं कोशिश कीजिए इस दिन जो है हम लोग कोशिश करके इफ्तारी दें। और 18वां अमल, एतआम, खाना खिलाना बहुत बड़ा सवाब है गदीर के दिन। फिर उसके बाद जो अमल है, अबराज़े बरात, यानी दुश्मन है जो मौलाए कायनात आइम्मा अलैहिस्सलाम के दुश्मन है, उनके जो इमामत के मुनकिर हैं, उससे, उन लोगों से बेजारी इख्तियार करना इस दिन बहुत हमारी जिम्मेदारी है और बहुत ताकीद की गई है। और दूसरा अमल जो बयान किया गया वो ये है कि सलवात, जितना हो सके सलवात की बहुत ताकीद है, लेकिन इस दिन जितना भी आप सलवात पढ़ेंगे दुगना सवाब मिलेगा और ज्यादा सवाब मिलेगा। और फिर नमाज और इबादत में इस दिन गुजारें, और मखसूस नमाज है, मैं इसकी तरफ मुतवज्जे करवाना चाहता हूँ। इस दिन 2-3 नमाजें हैं, लेकिन एक नमाज जो जोहर से पहले इंसान नमाज दोहरैन को मिला दें, मसलन समझिए 12 बजे 12:15 12 बजे कोशिश कीजिए नमाज दोहरैन को इस नमाज से मिला दें, बहुत ताकीद की गई है। सबसे पहले इंसान 2 रकात है नीयत करें, नमाज ईद गदीर पढ़ता हूँ क़ुर्बतन इलल्लाह, अल्हम्द के बाद 10 मरतबा सूरह तौहीद और 10 मरतबा आयतल कुर्सी और 10 मरतबा जो है सूरह क़द्र इन्ना अनज़लना पढ़ें, और दूसरी रकात भी ऐसे ही इंसान
पढ़े। इस नमाज का सवाब अगर आप देखेंगे तो मैं नहीं समझता हूं कि कोई इस नमाज को तर्क कर दे, छोड़ दे। रिवायतों में यह है कि 1000 हज और उमरा की जो मकबूला है उसका सवाब दिया जाएगा। फिर एक अमल कि जो ज़ियारत मौलाए कायनात जो मखसूस ज़ियारत है इस दिन इंसान जाकर ज़ियारत करें या दूर से खड़े होकर जो है ज़ियारत मौलाए कायनात पढ़ें, सलाम दे मौलाए कायनात को बहुत ताकीद की गई है। और जो अमल जो मैं बताना जा रहा हूं वो ये है कि दुआए नुदबा इस दिन बहुत ताकीद, ईद कुर्बान, ईद गदी, ईद फित्र और जुमा और रोजे ईद अल्लाह अकबर के जो सबसे बड़ी ईद है ईद गदीर, इस दिन दुआए नुदबा की बहुत ताकीद की गई है। सब मिलकर और अपने घर वालों के साथ दुआए नुदबा को पढ़ा करें। और एक जो हमारे यहाँ ये चीज़ मरसूम नहीं है हमारे तरफ वो ये है कि ये चीज़ ईरान और अरब में भी शायद इस दिन हो कि हदिया देना। मैं ये आखिरी अमल बता रहा हूँ वो ये है कि हदिया देना। देखिए हदिया ताकीद बहुत की गई है इस्लाम में, लेकिन इस दिन इतनी ताकीद इस हदिये की गई है कि आप देखेंगे ईरान वगैरह सैयदों से इस दिन बहुत ज्यादा जो लोग हैं एक रुपया ही सही हदिया जरूर लेते हैं, जब गैर सैयद हो या कोई दूसरा हो आदमी वो लोग बहुत जो है एक रुपया दो रुपया ही सही वो हदिया गिफ्ट लेते हैं इस दिन, चूंकि बहुत ताकीद की गई है। तो हम भी कोशिश करें जहां तक हो सके तो हमारे यहां रस्म यह है ईद कुर्बान और ईद फित्र के दिन देते हैं। देखिए उस दिन देना खराब नहीं है, लेकिन इस दिन ईद गदीर के दिन बहुत ताकीद की गई है कि इंसान इस दिन एक दूसरे को हदिया दे, बलौ कम ही क्यों ना हो। तो इंशाअल्लाह खुदावंद आलम हमें सही तौफीक दे और इस दिन गदीर के दिन हम मौलाए कायनात के हकीकी गदीरी बने और हकीकतें जो इस्लाम में बयान किया गया है उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। और ये जो आमाल बताए गए हैं कि परवरदिगार आलम खुसूसन हमें और आप तमाम हजरात को तौफीक दें कि हम सही तरीके से और सही मानों में इन आमाल को बजा लाएं। वाकिरो दावाना अनिल الحمد لله رب العالمين